सोशल मीडिया पर मध्य प्रदेश के हरदा जिले का एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें रेत माफियाओं में पुलिस का डर देखने को मिल रहा है। जी हां, हरदा जिले के इस वीडियो में ये साफ नजर आ रहा है कि रेत माफिया अवैध तरीके से ट्रैक्टर ट्रॉली में रेत भरकर ले जा रहा है और जैसे ही उसे पीछे चल रही पुलिस की गाड़ी के सायरन की आवाज सुनाई देती है तो वो तुरंत ही बीच सड़क पर रेत को खाली करते हुए ट्रैक्टर को दौड़ाता हुआ नजर आता है। फिलहाल मध्य प्रदेश में रेत माफियाओं के जो हौसले बुलंद हैं वो किसी से छिपे नहीं हैं, लेकिन इन सब के बीच सोशल मीडिया पर ये वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए पीपुल्स अपडेट।